अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, कैसे उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं एक बार फिर आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। ये सैमसंग का वॉशिंग मशीन है 7 kg का। ये एक एरर देता है। ये एरर किस तरह रिपेयर करेंगे और किस तरह ठीक करेंगे और किस तरह ये ख़त्म होगा, तो मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करता हूँ कि कौन सा एरर है। तो हमारे साथ रहिए। अभी मैं इसको ऑन कर देता हूँ और आप लोगों को दिखा देता हूँ कि ये एरर कौन सा एरर है और किस तरह ये ख़त्म करेंगे हम। तो हमारे साथ रहिए। अभी मैं इसको ऑन करता हूँ। ये देखिए, जैसे ही मैंने पावर ऑन कर दिया, स्टार्ट भी नहीं दबाया था, लेकिन इसने 1E एरर दे दिया। ये देखिए 1E ये एरर दे रहा है। ये सैमसंग वॉशिंग मशीन का 1E एरर है। ये अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि किस चीज़ से आता है और किस तरह ये रिपेयर होगा। तो मैंने इसको फिर ऑफ कर दिया, फिर ऑन करूँगा, एक बार फिर आपको दिखाऊंगा। ये देखिए, ये डायरेक्ट फिर दे रहा है वही। अभी कोई फंक्शन इसका काम नहीं कर रहा, ना कोई स्टार्ट का बटन, ना स्पेन वगैरह, कोई भी फंक्शन इसका काम नहीं कर रहा। तो ये 1E एरर की वजह से। तो हमारे साथ रहिए, वीडियो को आखिर तक देखते रहे। हम बैक साइड पे अभी जाएंगे और वहाँ से दिखाएंगे कि क्या मसला है। तो अभी हम बैक साइड पे जा रहे हैं। यहाँ पे 2 स्क्रू लगे होंगे, एक यहाँ पे और दूसरा इस साइड पे। ये पहले से मैंने खोला है ताकि आप लोगों का ज़्यादा टाइम न ले सकूँ। तो अभी मैं इसको ढक्कन को हटा देता हूँ। ढक्कन हटाने के बाद पहला काम ये करे कि इसकी वायरिंग देख ले। ये सारा वायर चेक करोगे कहीं से वायर तो कट नहीं गया। अगर वायरिंग सही है, कोई वायर कट नहीं गया, तो फिर इस वाटर लेवल की तरफ आ जाए। ये वाटर लेवल अक्सर ये मसला दे रहा है। तो अभी मैंने नया वाटर लेवल लेके आया है, मैं इसको चेंज कर देता हूँ। ये देखिए, मैंने नया वाटर लेवल मैंने ये लाया है। ये अभी मैं इसको फिक्स करता हूँ इसकी जगह और ये पुराना वाला रिमूव कर देता हूँ। तो इंशाल्लाह ये मसला अभी हल हो जाएगा। तो ये देखिए, अभी सॉकेट निकाल देता हूँ इसका। जब सॉकेट निकालो तो ये अपनी जगह से निकाल दो। और यहाँ वाटर लेवल का पाइप भी निकाल के, ये देखिए इसका वाटर लेवल का पाइप है, ये भी निकाल के इसके बाद अब नया लगाएंगे इसमें हम। पहले वाटर लेवल का पाइप अंदर कर देंगे और उसके बाद सॉकेट। ये देखिए, मैंने इसका वाटर लेवल का पाइप लगा दिया। अभी सॉकेट लगाएंगे, बिजली का वायर लगाएंगे। ये अभी मैं लगा देता हूँ इसको, एक हाथ से कोशिश करता हूँ। तो अभी ये लगाने के बाद मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये देखिए, अभी ये फिक्स हो गया। तो अभी ढक्कन को वापस बंद कर देते हैं और आप लोगों को दिखा देता हूँ। वॉशिंग मशीन को ऑन करते अभी देखिए, स्विच लगाया, अभी मैंने प्लग को लगा दिया। देखिए व्यूअर्स, अभी मैं इसको स्टार्ट कर देता हूँ और आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये देखिए, मैं इसको ऑन करता हूँ अभी। ये देखिए, पहले जैसे ये ऑन कर देते तो ये एरर दे रहा था। तो अभी देखिए, ये पुल भी घूम रहा है इसका। ये देखिए, इसका मतलब है अभी ये सही हो गया इंशाल्लाह। तो ये देखिए, पुल घूम रहा है इसका। अभी इधर पे ये टाइम आ जाएगा, तो इसका मतलब होगा कि इसका प्रॉपर तरीके से काम स्टार्ट कर दिया इसने। ये देखिए, अभी टाइम भी आ गया। इसने अभी पानी लेना स्टार्ट कर दिया। पानी अभी स्टार्ट कर दिया, ये पानी ले रहा है। तो मसला सिर्फ इस वाटर लेवल का था। वाटर लेवल की वजह से ये एरर दे रहा था। तो आप लोग खुद भी कर सकते हैं, बहुत आसान है, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। सिर्फ वाटर लेवल चेंज करने से ये मसला आपका हल हो सकता है। E1 का 1E एरर जब भी आएगा तो ये वाटर लेवल का मसला होगा सैमसंग वॉशिंग मशीन का। डिफरेंट वॉशिंग मशीन में वो अलग चीज़ का हो सकता है 1E। तो आप जहन में याद रखें कि ये सैमसंग में सिर्फ 1E जो है, ये सैमसंग वाटर लेवल का मसला है। तो अभी हमको इजाज़त दीजिए नेक्स्ट वीडियो तक। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।